A very good morning to all of you. So this is the today before starting, I would like to wish the happy Navratri as well as the happy Ram Navami. So this is the starting of the online video lectures. So let's start the topic. The one topic is heat exchanger. So please mute all of you, your sound, you should mute so that there should not be any conference, I mean the sound conference. Okay. So let's start the topic heat exchanger. All of you might have studied this one or gone through this topic, the heat exchanger. So if you have any doubts or any queries, please you can raise your hand. Once I will complete, I will give the proper time. So first of all, I will explain the whole theory. Thereafter, I will ask to raise the question. There, at that time, we will have the discussion over that. So for the time being, you should keep in the question in your mind, or you can note down somewhere else. Okay. So let's start the topic, that is the heat exchanger. What is the heat exchanger? The term itself explaining what exactly the heat exchanger is. It is simply a device in which the heat transfer of the heat is facilitated. See, in our industrial, mechanical industrial applications, there are the many applications from where you need to transfer the fluid from one stream, the transfer of the heat from one fluid to another fluid. So the device which make possible the transfer of fluid from one, transfer of heat from one fluid to another fluid is nothing but the heat exchanger. The definition of the heat exchanger that I can spell out, that is showing on your screen also, is nothing but the, it is a device which facilitate the exchange of heat between the two fluids that are at the different temperatures without any mixing of the fluid. One should give the attention that there should not be any mixing of the two fluids. The two fluids which are exchanging the heat, that is the hot fluid, one is called the hot fluid which is giving the heat, and one is the called as cold fluid which is extracting heat from the another fluid. So the transfer of heat taking place without getting mixing. So you can see, Abhijit, please mute. So in many applications, say in the thermal power plant, we need to transfer the heat from one fluid to another fluid. Say in the heat exchange, steam generator section, there is the boiler, there is the economizer, there is superheater. From the fluid gases need supply heat, the fluid gases supply heat to the liquid or superheated saturated steam. So this transfer of heat is possible by the device that is called a heat exchanger. So in the case of condenser also, the steam, that is the at the exit of the steam turbine, that need to give up the heat to the some other fluid, that is the cold fluid. So these all are the examples where heat exchanger are applied. Say in the air conditioning, there is the heat exchanger in the evaporator as well as in the condenser. Say in the power production that we have earlier, that's just now we have mentioned, or in the chemical processing or waste heat recovery. So these are the few field where the heat exchanger is found an application. Let's move on to the, what are the different types of the heat transfer, heat exchanger. There are basically three general type. Remember the three general type of the heat exchanger. The first one is the direct transfer type. The second one, please keep in your mind, open mind, whatever whatever the nomenclature that we need to encounter in the, we have to encounter in the heat exchanger, that we are making the familiar with. So there are the three kind of heat exchanger. First is the direct type of direct transfer type. The second one is the storage type, and the third one is the direct contact type. So what is the direct transfer type?
सब लिखा हुआ है यहाँ, बोल रहा है यार। So the what is the direct transfer type? In the direct transfer type, see, whenever the hot fluid is losing heat and please mute the video. Few of you have not muted. See, what is the direct transfer type of the heat exchanger? Direct transfer type of the heat exchanger. In direct transfer type of heat exchanger, the both fluid, hot fluid as well as cold fluid, enters to the devices heat exchanger directly. Simultaneously, dono fluid enter karega, or hot fluid se cold fluid mein heat transfer hoga. Without mixing or coming in contact between the hot fluid and cold fluid, or wo contact jo separate out kiya jata hai, that is by the use of a valve. Ek hum valve use karte hain jiske use kar kar ke hot fluid or cold fluid dono separate out hota hai. So direct, please mute. Hum log kaise kar sakte hain? Ye part ko aage se bhiyan dusra part ko. अबे म्यूट करो, वीडियो म्यूट कर। अबे म्यूट, अबे ऑडियो म्यूट करो, ऑडियो म्यूट करो। होगा म्यूट करने का हमारे पास सभी इसका है, है यहाँ से भी है। हाँ ओके, सो आपको ध्यान रखना हीट एक्सचेंजर क्या है, एक ऐसा डिवाइस है जो हीट हॉट फ्लूड से कोल्ड फ्लूड के रूप में के बीच हीट ट्रांसफर करता है। इसका तीन टाइप है, डायरेक्ट ट्रांसफर टाइप, स्टोरेज टाइप और डायरेक्ट कॉन्टेक्ट टाइप। डायरेक्ट ट्रांसफर टाइप में बोथ हॉट एंड कोल्ड फ्लूड एंटर एक साथ करता है, और हॉट फ्लूड कोल्ड फ्लूड एक वाल से सेपरेट आउट होता है, दैट इज द डायरेक्ट ट्रांसफर टाइप। नेक्स्ट स्टोरेज टाइप, स्टोरेज टाइप में क्या होता है, इसमें हॉट फ्लूड और कोल्ड फ्लूड एक साथ हीट एक्सचेंजर डिवाइस में एंटर नहीं करता है, बट फर्स्टली हॉट फ्लूड एंटर करता है हीट एक्सचेंजर में और उसके बाद कोल्ड फ्लूड एंटर करता है। हॉट फ्लूड कोल्ड फ्लूड के बीच में हीट ट्रांसफर करने के लिए एक कनेक्टिंग मीडियम आता है, that is called as porous solid matrix. Porous solid matrix सबसे पहले hot fluid से heat लेता है, अपने अंदर store करता है, और hot fluid heat exchanger से बाहर हो जाता है। उसके बाद cold fluid heat exchanger में enter करता है, और वो कपलिंग मीडियम जो कि पोरस सॉलिड मैट्रिक्स होता है वो कोल्ड फ्लूड को हीट देता है। मतलब क्या हो गया, इसमें हीट एक इंटरमीडिएट मीडियम के द्वारा स्टोर किया जाता है, और वो हीट हॉट फ्लूड से लेता है और वो ही हीट कोल्ड फ्लूड को देता है। दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज स्टोरेज टाइप ऑफ हीट एक्सचेंजर। The example of the storage type of heat exchanger, here we can see the through the diagram. See, यहाँ पर से एक hot fluid enter किया, ये intermediate porous matrix है, जो कि generally ceramic wire mesh का बना हुआ रहता है। यहाँ से hot fluid गया, इस ceramic mesh के through pass हुआ, यहाँ से hot fluid enter कर गया। इस दौरान हॉट जो सेरामिक इंटरमीडिएट मटेरियल है ये गर्म हो जाता है, हीट अपने में अब्जॉर्ब कर लेता है। इन द नेक्स्ट स्टेप यहां से कोल्ड फ्लूड एंटर करेगा, ये पोरस मीडियम के थ्रू पास करेगा और कोल्ड फ्लूड आउट हो जाएगा। मतलब ये जो स्टोर किया गया था हीट इस पोरस मीडियम में, व्हाट इज द पोरस मीडियम, दिस इज द इंपॉर्टेंट दैट यू शुड रिमेंबर, सेरामिक वायर मेस रहता है, सेरामिक वायर मेस का बना हुआ रहता है जो कि
कोल्ड फ्लूड जैसे ही इससे पास करता है, इसके पास जो भी हीट होता है वो उसे ट्रांसफर कर देता है. सो इन दिस प्रोसेस द हॉट फ्लूड से कोल्ड फ्लूड में ट्रांसफर हो गया हीट विदाउट गेटिंग मिक्सड विद दिस वन बट बाय द यूज ऑफ सम स्टोरेज मीडियम. सो दिस इज कॉल्ड एज अ स्टोरेज टाइप ऑफ हीट एक्सचेंजर. इन द नेक्स्ट टाइप दैट इज द कॉन्टैक्ट टाइप ऑफ हीट डायरेक्ट कॉन्टैक्ट टाइप ऑफ हीट एक्सचेंजर. डायरेक्ट कॉन्टैक्ट टाइप ऑफ हीट एक्सचेंजर जनरली उसको यूज करते हैं जहां पे या तो ट्रांसफर करना हो गैस से लिक्विड के बीच में या लिक्विड से गैस के बीच में. मतलब ये यस सौरभ प्लीज नोट इट डाउन. एक्चुअली वंस आई विल कंप्लीट दिस वन देन आई विल कम टू द डिस्कशन. सो इन द डायरेक्ट कॉन्टेक्ट टाइप हीट एक्सचेंजर हम लोग क्या करते हैं, या तो हम डायरेक्ट कॉन्टेक्ट टाइप तभी यूज करते हैं जब हमारे पास लिक्विड से गैसेस या गैसेस से लिक्विड के बीच में हीट ट्रांसफर करने की जरूरत हो. तो उस केसेस में हम लोग कैसे करते हैं, हम या तो गैसेस को लिक्विड के थ्रू हम पास करवाते हैं या फिर गैसेस में हम लिक्विड को फुहारा की तरह लेकर के जाते हैं. तो उस केसेस में हमारा ट्रांसफर ऑफ हीट हॉट फ्लूड से कोल्ड गैसेस के बीच में या हॉट गैसेस से कोल्ड फ्लूड के बीच में कोल्ड लिक्विड के बीच में होता है. इसका एग्जांपल हम कहां बोल सकते हैं, एक कोल्ड स्टोरेज कूलिंग टावर आपने थर्मल पावर प्लांट में देखा होगा. तो कूलिंग टावर इज एन एग्जांपल ऑफ द डायरेक्ट कॉन्टेक्ट टाइप ऑफ हीट एक्सचेंजर. सो इन थर्मल पावर प्लांट आपने अगर आप कहे होंगे तो हमने कंडेंसर देखा था, हमने हीट इसमें एक सुपर हीटर देखा, इकोनोमाइजर देखा, एयर प्री हीटर देखा. सो कैन यू क्लासिफाई विच इज ऑफ विच काइंड्स. सो सुपर हीटर इज द एन एग्जांपल ऑफ डायरेक्ट ट्रांसफर टाइप, इकोनोमाइजर इज एन एग्जांपल ऑफ डायरेक्ट ट्रांसफर टाइप, कंडेंसर इज एन एग्जांपल ऑफ डायरेक्ट ट्रांसफर टाइप. Whereas cooling tower is also a heat exchanger which is of the direct contact type. So these all are the three general type of the heat exchanger. Now there are the different criteria on which the further classification of heat exchanger takes place, that is based on the construction. So the what are the construction based on this one construction, so अरेंजमेंट किस तरह का अरेंजमेंट या किस टाइप का कंस्ट्रक्शन है उसके आधार पे हम लोग डिफरेंट काइंड ऑफ द हीट एक्सचेंजर को हम लोग डिफरेंशिएट करते हैं. तो फर्स्ट टाइप आता है, टर्म को आप पकड़िएगा, कंसेंट्रिक ट्यूब टाइप या डबल पाइप या फिर ट्यूब इन अ ट्यूब. हम क्या कर सकते हैं, एक ट्यूब हमने लिया और इसी के बीच में एक और दूसरा ट्यूब ले लिया सच दैट क्योंकि दोनों का ऑक्सिस सेम रहा, यानी एक ट्यूब दूसरे ट्यूब के थ्रू कॉन्सेंट्रिक है. कॉन्सेंट्रिक का मतलब क्या हो गया, एक ट्यूब में दूसरा ट्यूब, बड़ा वाला डायमीटर वाला ट्यूब के बीच में छोटा वाला डायमीटर का ट्यूब का एक घुसा दीजिए, दैट इज कॉल्ड एज या तो डबल पाइप या फिर कॉन्सेंट्रिक ट्यूब या फिर ट्यूब इन ट्यूब टाइप ऑफ हीट एक्सचेंजर. उस केसेस में क्या होगा कि एक इस डायग्राम को देखिए, अगर हम साइड व्यू से देखना चाहते हैं फ्रंट व्यू, कि एक बीच में एक अंदर में एक ट्यूब है और बाहर में एक ट्यूब है, इसमें दो स्पेसेस बचता है, एक तो इनर ट्यूब के अंदर का स्पेस और दूसरा इनर ट्यूब और आउटर ट्यूब के बीच में जो स्पेस बचता है वो दो स्पेस है. दोनों जो स्पेस में, एक स्पेस में हम लोग हॉट फ्लूड को मूव करवाते हैं और दूसरे स्पेस में कोल्ड फ्लूड को. तो इस तरीके से हम लोग इसे कॉन्सेंट्रिक ट्यूब या डबल पाइप या ट्यूब इन ट्यूब टाइप ऑफ हीट एक्सचेंजर करते हैं. इसमें दो पॉसिबिलिटी बनता है, पहला या तो कोल्ड फ्लूड और हॉट फ्लूड, जैसा कि आप डायग्राम पे ध्यान दीजिएगा, हॉट फ्लूड या कोल्ड फ्लूड दोनों एक ही एंड पे एंटर करें या फिर हॉट फ्लूड एक एंड पे एंटर करें और दूसरा फ्लूड अपोजिट एंड पे एंटर करें. अगर दोनों एक ही एंड पे एंटर करेगा तो दोनों फ्लूड जो मूव करेगा एक ही डायरेक्शन में करेगा, या हम ये कह सकते हैं कि एक फ्लूड दूसरे फ्लूड के पैरेलल में मूव कर रहा है. अगर दूसरा केसेस लेते हैं जिसमें कि एक फ्लूड एक एंड पे कर रहा है, दूसरा फ्लूड दूसरे एंड पे कर रहा है,
तो इन दोनों का डायरेक्शन क्या होगा, अपोजिट डायरेक्शन हो जाएगा. दैट्स व्हाई व्हेन द टू फ्लूइड्स मूव्स इन द पैरेलल डायरेक्शन देन सच काइंड ऑफ कॉन्सेंट्रिक ट्यूब हीट एक्सचेंजर इज कॉल्ड एज पैरेलल फ्लो. When the hot fluid as well as cold fluid moves in the opposite direction, then this is called as counter flow heat exchanger. So this is the first kind of classification based on the arrangement or types of construction. Suppose in the next type, that is the compact heat exchanger. What is the compact heat exchanger? Agar hame ek smaller space mein large heat transfer area chahiye. क्यों? क्योंकि हम जानते हैं चाहे वो कंडक्शन हो चाहे कन्वेक्शन हो, हमें हीट ट्रांसफर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू सरफेस एरिया. जितना ज्यादा लार्जर सरफेस एरिया होगा उतना ही ज्यादा हीट ट्रांसफर होगा. तो हम अगर कहीं एक ऐसा एप्लीकेशन की जरूरत पड़े जहां पे ज्यादा से ज्यादा हीट ट्रांसफर की हमें जरूरत पड़ता है, उस समय हम लोग कंपैक्ट हीट एक्सचेंजर का यूज करते हैं. अब ये हम कंपैक्ट हीट एक्सचेंजर सिर्फ एक ही है, कंस्ट्रक्शन नहीं है, इसमें है कि पर यूनिट वॉल्यूम कितना ज्यादा सरफेस एरिया अवेलेबल है. बेस्ड ऑन दैट वन दिस टाइप ऑफ कंपैक्ट हीट एक्सचेंजर कम्स इनटू द पिक्चर. सो इसको डिफरेंशिएट करने के लिए एक टर्मिनोलॉजी आता है, दैट इज कॉल्ड एज एरिया डेंसिटी. व्हाट इज एरिया डेंसिटी? एरिया डेंसिटी ये बताता है कि एक यूनिट वॉल्यूम में कितना सरफेस एरिया अवेलेबल है हीट ट्रांसफर करवाने के लिए. दैट मींस एरिया डेंसिटी इज नथिंग बट द सरफेस एरिया डिवाइडेड बाय वॉल्यूम. मतलब सरफेस एरिया जो हीट एक्सचेंज होने के लिए अवेलेबल है डिवाइडेड बाय वॉल्यूम. सो व्हाट विल बी द यूनिट ऑफ एरिया डेंसिटी? एरिया का मीटर स्क्वायर और वॉल्यूम का मीटर क्यूब. सो यूनिट विल बी मीटर स्क्वायर पर मीटर क्यूब. सो the heat exchanger will be called as compact heat exchanger for liquid if the area density will be higher than 400 meter square per meter cube, or for gases if it is 700 meter square per meter cube. So this criteria is very very important. You should have in mind that for the gases the compact heat exchanger is only called as compact heat exchanger. Yeah, heat exchanger will be called as compact heat exchanger only if the area density is greater than equal to 700 meter square per meter cube for gases and 400 meter square per meter cube for liquid gases. Liquid. So what are the different examples? Say the car radiators, the heat pipe, that is the micro heat exchanger, or AC condenser that you have seen in the air conditioning. AC jo aap ghar pe lagate ho, window ke bahar laga hua rehta hai. जहां पे हीट एक्सचेंज होता है, दैट इज आल्सो अ काइंड ऑफ कॉम्पैक्ट हीट एक्सचेंजर. आपके अंदर भी एक हीट एक्सचेंजर है, दैट इज वेरी वेरी यूजफुल. दैट इज आपका लंग्स, फेफड़ा. फेफड़ा में जो आप सांस लेते हैं तो आपके बॉडी का हीट ट्रांसफर वहां पे होता है. उसका एरिया डेंसिटी अगर रिलेटिवली कहा जाए तो कार रेडिएटर में एक मीटर क्यूब में 1000 मीटर स्क्वायर एरिया अवेलेबल रहता है, जहां पे एसी कंडेंसर में 1200 से 1500, माइक्रो हीट एक्सचेंजर में 5000, और ह्यूमन लंग्स में जो कि बहुत ही ज्यादा रहता है. अगर चाइल्ड की बात करें तो उसमें 30,000 मीटर स्क्वायर पर मीटर क्यूब, और अगर एडल्ट है तो 20,000. सो दीज ऑल आर द एग्जांपल ऑफ द कंपैक्ट हीट एक्सचेंजर. एक और काइंड ऑफ द बेस्ड ऑन द डायरेक्शन एक स्पेशल काइंड ऑफ हीट एक्सचेंजर आता है. अभी तक हमने पढ़ा था जब डबल कॉन्सेंट्रिक ट्यूब था तो पैरेलल फ्लो या फिर काउंटर फ्लो, जिसमें कि दो फ्लूड का डायरेक्शन या तो काउंटर फ्लो हो सकता है या सेम डायरेक्शन में जा सकता है. तो जब सेम डायरेक्शन में जा रहा था दोनों फ्लूड तो पैरेलल फ्लो, दोनों अपोजिट में था तो काउंटर फ्लो. अब क्या है, डायरेक्शन दोनों परपेंडिकुलर हो सकता है. मतलब एक हॉट फ्लूड या कोल्ड फ्लूड दोनों का डायरेक्शन परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होगा, उस केसेस में हम लोग उसको बोलते हैं क्रॉस फ्लो. क्रॉस फ्लो, क्रॉस फ्लो, क्रॉस फ्लो का दो टाइप का हो सकता है. जो दोनों फ्लूड है, एक हॉट फ्लूड एक कोल्ड फ्लूड, दोनों में से कोई भी एक फ्लूड कोल्ड फ्लूड आपस में मिक्स कर सकता है या हॉट फ्लूड भी आपस में मिक्स हो सकता है, या फिर दोनों में से ना तो हॉट फ्लूड आपस में मिक्स हो सकता है ना ही कोल्ड फ्लूड मिक्स हो सकता है. बेस्ड ऑन दीज टू क्राइटेरिया हमारे पास दो टाइप ऑफ हीट एक्सचेंजर है, पहला अनमिक्स्ड फ्लो, दूसरा मिक्स्ड फ्लो. याद रखिए मिक्स्ड और अनमिक्स्ड जो है
वो दोनों फ्लूड नहीं मिक्स हो रहा है, एक ही फ्लूड आपस में मिक्स हो रहा है या नहीं हो रहा है, उसके आधार पे ये डिफिनेशन दिया गया है। अगर या तो हॉट फ्लूड या कोल्ड फ्लूड दोनों में से कोई भी एक आपस में मिक्स हो जाए उसको हम लोग मिक्स्ड फ्लो बोलेंगे। अगर ना तो हॉट फ्लूड ना ही कोल्ड फ्लूड आपस में मिक्स हो रहा है तो उसे हम लोग बोलेंगे अनमिक्स्ड फ्लो। जैसे कि डायरेक्शन में अगर नीचे हम डायग्राम देखते हैं, लेफ्ट साइड वाला डायग्राम है, एक फ्लूड जो है ट्यूब के थ्रू मूव कर रहा है, दूसरा ट्यूब के आउटसाइड जो एरिया है उसके थ्रू मूव कर रहा है। तो जैसे ट्यूब के अंदर जो मूव कर रहा है तो जो एक ट्यूब में फ्लूड है वो दूसरे ट्यूब वाले फ्लूड के साथ कॉन्टेक्ट नहीं हो रहा है, मिक्स नहीं हो रहा है। दूसरा ये दो डिफरेंट प्लेट के बीच में जो स्पेस आ गया है उसमें जो फ्लूड मूव कर रहा है वो बगल वाले प्लेट के बीच का जो स्पेस है उससे मिक्स नहीं हो रहा है। यानी इस केसेस में लेफ्ट साइड वाला हम क्या देख रहे हैं, ना तो ट्यूब साइड वाला फ्लूड आपस में मिक्स हो रहा है ना ही प्लेट साइड वाला में मिक्स हो रहा है। और दोनों का अगर डायरेक्शन हम फ्लो देखते हैं तो ट्यूब के तरफ एक एक्सिस के अलोंग मूव कर रहा है, दूसरा उसके परपेंडिकुलर में कर रहा है। सो दिस इज एन एग्जांपल ऑफ क्रॉस फ्लो और दोनों में से कोई भी फ्लूड मिक्स नहीं हो रहा है, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज अनमिक्स्ड फ्लो। अगर हम राइट साइड का एग्जाम्पल लेते हैं तो क्या हो रहा है, देखिए एक फ्लूड ट्यूब में मूव कर रहा है तो ट्यूब में जो मूव कर रहा है वो तो मिक्स नहीं हो रहा है एक दूसरे से, लेकिन ट्यूब के आउटसाइड जो हो रहा है फ्लूड है वो आपस में मिक्स हो रहा है, दैट वाई इट इज कॉल्ड एज मिक्स्ड फ्लो, जिसमें कि एक फ्लूड मिक्स हो रहा है दूसरा फ्लूड अनमिक्स्ड रह रहा है। थर्ड काइंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज द प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ऑफ एक्चुअल जो एप्लीकेशन होता है हमारे थर्मल पावर प्लांट में, दैट इज नथिंग बट द सेल एंड ट्यूब हीट एक्सचेंजर। अभी तक हमने कौन सा पढ़ा, एक कॉन्सेंट्रिक ट्यूब, दूसरा कॉम्पैक्ट, थर्ड काइंड क्या हो गया है सेल एंड ट्यूब हीट एक्सचेंजर। इसका कंस्ट्रक्शन आप ध्यान से देख लीजिए, एक बार समझ लीजिए, बहुत ही इजी है, वही एक्चुअल में यूज किया जाता है। तो ये क्या है, देखिए इसमें डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट होता है। सबसे पहले ये एक सेल है, सिलेंड्रिकल सेल, इसमें एक सिलेंड्रिकल सेल है, इसको जो बाहर का आउटर बाउंड्री दिख रहा है दैट इज द सिलेंड्रिकल सेल। इस सेल के अंदर ढेर सारा ट्यूब रहता है, ये जो लाइन आपका दिख रहा है दैट इज ट्यूब, ये ढेर सारा ट्यूब रहता है, 100, 200, 1000, 2000, 3000, 4000 उस सिलेंड्रिकल सेल के अंदर ट्यूब रहता है। उसके बाद ये एक एंड होता है, सेल का एक एंड हो गया और दूसरा एंड हो गया है, बंडल ऑफ ट्यूब हो गया। ये बंडल ऑफ ट्यूब जो है एक दोनों एंड पे एक सीट से जुड़ा हुआ रहता है, एक सीट है और उसमें होल ट्यूब जुड़ा हुआ है, उसे हम लोग बोलते हैं ट्यूब हेडर सीट, जो कि दोनों ट्यूब के एंड पे लगा हुआ रहता है। तीसरा आता है ट्यूब इनलेट रहता है, एक ट्यूब का इनलेट और ट्यूब का आउटलेट, दूसरा सेल का इनलेट और सेल का आउटलेट। एक और आता है जैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, गेट में भी पूछा जाता है, बैफल्स। ये देखिए ये जो वर्टिकल लाइन है दैट इज बैफल, बैफल, बैफल्स। इसका क्या काम है, ये ट्यूब काफी लंबा होता है तो इसको सपोर्ट करने के लिए ये बैफल को दिया जाता है, ताकि ये जो ट्यूब है वो एक हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में अच्छे से एक पर्टिकुलर लोकेशन पे फिक्स रहे। तो ये बैफल का पहला काम क्या है कि ये ट्यूब को सपोर्ट करता है। दूसरा, सपोज ये इसमें हो क्या रहा है, यहां से देखिए यहां से सेल का एक फ्लूड इंटर किया, ये बाहर निकल गया, दूसरा ट्यूब में इनलेट इंटर किया और ट्यूब से बाहर हो गया। अगर ये बैफल नहीं होता तो एक ट्यूब का पकड़िए, एक सबसे टॉप मोस्ट जो ट्यूब है उसका हम फ्लो देखते हैं, यहां पे से ट्यूब का लिक्विड इंटर किया, ये ट्यूब इस ट्यूब से पास होते होते इसमें से बाहर निकल गया, इसमें से निकल गया। अगर ये बैफल ये ट्यूब से इस तरीके से बाहर निकल गया, ये तो ट्यूब का हो गया डायरेक्शन। दूसरा, अगर हम सेल का फ्लूड की बात करें तो ये अगर बैफल नहीं होता तो ये सेल से सीधे यहां से निकल जाता, यानी मिनिमम पाथ को टच करते हुए सेल इनलेट से एक फ्लूड एंटर करता और सेल आउटलेट से ये फ्लूड आउट हो जाता। उस केसेस में हम लोग क्या करेंगे, चूंकि हम चाहते हैं कि मैक्सिमम एरिया
कॉन्टेक्ट में आए, यानी ये जो सेल टाइप का फ्लूड आ रहा है वो मैक्सिमम टाइम इसमें गुजारे, उसके लिए हम इसका देखिए फ्लो जो पाथ है वो हम लंबा कर दे रहे हैं जिगजैग की तरह, ये इंक्रीज कर रहा है जिसके हीट ट्रांसफर एरिया बढ़ जा रहा है। दूसरी बात, अगर ये बफल नहीं होता तो ये सीधे यहां से निकल जाता और इसके फ्लो में कोई ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट नहीं होता। दैट मीन्स ये प्रेजेंस होने के कारण एक ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट कर रहा है जिसके कारण फ्लो में टर्बुलेंस आ जा रहा है और इस टर्बुलेंस के कारण हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट बढ़ जाता है, हीट ट्रांसफर एरिया बढ़ जाता है। दैट्स वाई हम लोग इसे इसका इसका हीट ट्रांसफर बैफल का दूसरा फंक्शन क्या हो गया कि ये टर्बुलेंस क्रिएट करता है जिससे हमारा हीट ट्रांसफर बढ़ जा रहा है, या हम कह सकते हैं हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट बढ़ जाता है। सो बैफल का दो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शन है। सो दिस वाज द सेल एंड ट्यूब काइंड ऑफ हीट एक्सचेंजर। एक और आता, ये सब सिर्फ टर्मिनोलॉजी है जिसको आपको फेमिलियर होना चाहिए, बस फेमिलियर अभी आप सिर्फ माइंड में आप कर लीजिए कि ये सब टर्मिनोलॉजी होता क्या है। एक आता है पासेस, नंबर ऑफ पासेस क्या होता है। देखिए अब हम जो कुछ भी बात करेंगे वो मेनली हम लोग सेल एंड ट्यूब के रिस्पेक्ट में बात करेंगे। इसमें पासेस क्या होता है, पासेस हम क्या बोलेंगे, अगर अगर जो सेल का एक्सिस है, अगर एक फ्लूड एक्सिस के डायरेक्शन में एक बार गया और फिर यू टर्न लेके दूसरे तरफ चला आया, यानी जितना बार एक्सिस के डायरेक्शन के अलाव डायरेक्शन को चेंज करेगा उसे हम लोग पासिस बोलेंगे। ये हम रफली समझ सकते हैं। सपोज हम लेफ्ट साइड में अगर हम इंटर करते हैं तो इसमें क्या हो रहा है, एक बाहर वाला बॉक्स है जो कि सेल है, सेल का एक जगह इनलेट हो रहा है दूसरे जगह से आउटलेट हो रहा है, उसके अंदर एक ही दो ट्यूब है। ये देखिए एक ट्यूब है जो यू शेप में है, यानी सिर्फ एक सेल है और दूसरा एक ट्यूब है, यानी सेल के एक एंड पे हमारा इनलेट हो रहा है फ्लूड का जो कि बैफल के प्रेजेंस के कारण ये डॉटेड लाइन को फॉलो करते हुए आउटलेट होकर के निकल गया। या हम इसमें हम ये कह सकते हैं कि देखिए यहां पर सेल में इनलेट हुआ फ्लूड यहां पे और आउटलेट यहां पे हुआ, बताओ एक एक्सियल डायरेक्शन में कितना बार मूव किया, एक ही डायरेक्शन में राइट से लेफ्ट की ओर गया है, इसको हम लोग बोलेंगे एक पास हुआ। कौन सा फ्लूड को, जो सेल में मूव कर रहा था उस फ्लूड का एक पासेस हुआ, यानी सिर्फ एक बार में डायरेक्शन चेंज किया, यानी सेल का लेफ्ट से लेकर के राइट पे निकल गया, यानी एक ही डायरेक्शन में मूव किया। दैट्स व्हाई वन सेल पास, वन सेल पास कहेंगे। अगर हम ट्यूब में देखते हैं तो ट्यूब में देखो नीचे साइड में इंटर किया बोर्ड यहां पे फ्लूड, ये गया एक तरफ दूसरे एंड पे पहुंच गया, फिर उसका इसके बाद फिर वहां पर से यू टर्न लेके वापस लेफ्ट से राइट हो गया। अब हम ये ट्यूब फ्लूड को हम अगर कंसीडर करते हैं तो देखिए एक बार लेफ्ट से स्टार्ट हुआ और राइट तक पहुंचा, यानी एक लेफ्ट से राइट साइड तक पहुंच गया सेल का, तो उसको हम लोग एक पास बोलेंगे। फिर वही फ्लूड यू टर्न होकर करके राइट लेफ्ट से राइट पहुंच गया, यानी राइट से लेफ्ट एक पास, लेफ्ट से राइट दूसरा पास, तो यानी ट्यूब साइड वाला फ्लूड जो हुआ वो दो पास मूव किया। दैट्स व्हाई इस हीट एक्सचेंजर को क्या बोलेंगे, वन सेल पास एंड टू ट्यूब पास। अब अगर हम राइट साइड में देखते हैं तो आप लोग खुद से जज कीजिए, देखिए एक सेल है जिसका इनलेट यहां पे हो रहा है और आउटलेट यहां पे हो रहा है, दूसरा ट्यूब है, ट्यूब यहां पे इनलेट हुआ, यहां से ऐसे गया, फिर यहां पर से यू टर्न लिया, फिर इधर गया, फिर इधर गया। अब आप क्या इसमें गेस बता सकते हैं कि सेल का कितना पासिस हुआ और ट्यूब का कितना पासिस हुआ? यस एग्जैक्टली, इजिली आप कर सकते हैं आइडेंटिफाई। कैसे, सेल एक बार गया राइट में एंटर किया, लेफ्ट साइड गया, फिर ये लेफ्ट से राइट साइड में एग्जिट हो गया, यानी राइट से लेफ्ट एक पास, लेफ्ट से राइट दूसरा पास, यानी सेल साइड फ्लूड का दो पास। ट्यूब साइड का देखते हैं तो ट्यूब साइड एक बार राइट साइड में एंटर किया, लेफ्ट साइड पहुंचा, लेफ्ट साइड से फिर राइट साइड पहुंचा, यानी राइट से लेफ्ट एक, लेफ्ट से राइट दो, फिर राइट से लेफ्ट तीन,
फिर लेफ्ट से राइट चार, यानी चार ट्यूब पासेस और दो सेल पासेस हुआ, यानी इसको कहेंगे टू सेल पासेस एंड फोर ट्यूब पासेस है। सो ये कौन सा काइंड का हो गया? तीसरा काइंड में हो गया। नेक्स्ट चौथा कंस्ट्रक्शन टाइप से अगर हम करते हैं, दैट इज कॉल्ड एज प्लेट एंड फ्रेम टाइप ऑफ हीट एक्सचेंजर, दैट इज ऑल्सो कॉल्ड एज प्लेट हीट एक्सचेंजर। ये सिंपली क्या कहा जाता है कि दो प्लेट, एक प्लेट रखे, एक प्लेट दूसरा प्लेट तीसरा प्लेट फिर चौथा प्लेट, इस तरह से सीरीज में प्लेट में रखते हैं और जो दो प्लेट के बीच में स्पेस बन रहा है उसमें एक फ्लूड को मूव करेंगे, बगल वाला जो स्पेस बन रहा है उसमें दूसरा फ्लूड, हॉट फ्लूड, तीसरा में कोल्ड फ्लूड, यानी हॉट फ्लूड कोल्ड फ्लूड, हॉट फ्लूड कोल्ड फ्लूड, हॉट फ्लूड कोल्ड फ्लूड, इस तरीके से आपका एक मूवमेंट होता है, आपका मूव होता है हॉट फ्लूड और कोल्ड फ्लूड, जो यानी हम क्या कर सकते हैं, एक कोल्ड फ्लूड दो हॉट फ्लूड के साथ सराउंडिंग में घिरा हुआ है, या एक हॉट फ्लूड दो कोल्ड फ्लूड से और एक कोल्ड फ्लूड दो हॉट फ्लूड से, इस तरीके से उसमें हीट ट्रांसफर होता है। लेकिन इसमें क्या हो रहा है कि सरफेस एरिया हमें बहुत कम मिलता है, दैट्स व्हाई ये वहीं पे हम कर सकते हैं जहां पे कि इफेक्टिव हीट ट्रांसफर होने के लिए कैसे होगा, एच ए डेल्टा टी, तो वो हम इसी फ्लूड में यूज करेंगे जिसका एच ज्यादा हो, क्यों, क्योंकि इसका ए कम है, तो सेम अमाउंट ऑफ हीट ट्रांसफर होने के लिए एरिया चूंकि प्लेट एंड फ्रेम टाइप में कम है, देयरफॉर ये हम वहां पे अप्लाई करते हैं जिसका हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट ज्यादा हो, सच दैट लिक्विड में, गैसेस में हम लोग नहीं यूज करेंगे। सो हमने क्या किया, चार टाइप का जनरल टाइप ऑफ द हीट एक्सचेंजर था। अब यहां तक में किसी को किसी प्रकार का प्रॉब्लम हो तो प्लीज अनम्यूट योर सेल्फ, आस्क द क्वेश्चन। सो दिस ऑल दिस वाज द व्हाट वी हैव कवर्ड इट नाउ, the definition of heat exchanger, the general application, in the practical application from where we found the heat exchanger, और हम लोगों ने classify किया, दो criteria हमने रखा था, एक तो general type हो गया direct contact type, दूसरा direct transfer type, तीसरा क्या था storage type, फिर तीसरा based on the construction हम लोगों ने चार type से किया, कौन सा concentric tube type, दूसरा compact type, तीसरा कौन था cell and tube type, चौथा था plate and फ्रेम टाइप हीट एक्सचेंजर। सो इस चारों का हीट एक्सचेंजर के बारे में आप लोग समझ गए होंगे। इफ यू हैव एनी डाउट प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ एंड आस्क द क्वेश्चन। हेलो सर। यस सर, देयर इज वेरी मच साउंड प्रॉब्लम, प्लीज रिकॉर्ड इट सर, इसको रिकॉर्ड कर लीजिए, साउंड प्रॉब्लम बहुत है, बफरिंग हो रहा है। हाँ ठीक है, हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, हम इसे YouTube पे डाल देंगे, अपना जो उसमें चैनल है ना, क्योंकि ये छोटा बड़ा सा हो गया, या WhatsApp पे देखेंगे अगर होता है तो, हम रिकॉर्ड भी कर रहे हैं, जिसको सुन रहे हो सुनो, नहीं तो रिकॉर्ड भी करते ही जा रहे हैं, ठीक है, डोंट वरी, हमने वीडियो रिकॉर्डिंग के साथ स्क्रीन के साथ ये रिकॉर्डिंग हो रहा है। और कोई किसी को डाउट? ओके सर, एक बार टू सेल पासेस एंड फोर ट्यूब पासेस सर एक बार बता देंगे। हाँ हाँ ठीक है, टू सेल पासेस का मतलब क्या हुआ, देखो यहां पर से ये जो पासेस क्या होता है ना, मतलब ये अलोंग द लेंथ कितना बार फ्लूड मूव कर रहा है। अगर सेल पासेस का लेंथ कैसे बोलेंगे, सपोज ये हमारा सपोज ये ट्यूब है, ये ट्यूब आप समझ लो, यहां पर से इसके अंदर एक फ्लूड एंटर किया, दूसरा इसके बाहर फ्लूड निकला, तो इधर जो फ्लूड एंटर किया है और इधर से निकला, तो ये अलोंग द लेंथ एक बार फ्लूड यहां से यहां तक मूव किया, तो हम इसे बोलेंगे एक पास, चाहे वो सेल हो या ट्यूब हो, अलोंग द लेंथ कितना फ्लूड मूव कर रहा है। अब अगर यहां से यहां तक गया, एक पास हुआ, अब इसी में सपोज एक और ट्यूब ऐसे मुड़ा हुआ रहता है, इसे यू ट्यूब माइनोमीटर आप समझ रहे हो, इमेजिन करो यहां पे यू ट्यूब माइनोमीटर लगा हुआ है, तो फ्लूड यहां एंटर किया ट्यूब के अंदर, यहां मूव किया एक पास, फिर इधर की ओर मूव किया, यानी अलोंग द लेंथ दूसरा बार मूव किया, That is the second pass. यानी along the length कितना बार मूव कर रहा है, एक बार किया एक पास, दो बार किया दो पास, तीन बार, चार बार, पांच बार, छह बार, सात बार, जितना बार भी करेगा, that is called as number of passes. So अगर इस डायग्राम में देखो सेल में कितना कर रहा है along the length, इसका perpendicular direction में नहीं करना, along the axial direction. Perpendicular direction तो area surface area को contact में करने के लिए क्या जा रहा है, उसको passes में कहीं कोई influence नहीं होगा,
सिर्फ हम लोग एक एंड को देखेंगे और दूसरे एंड पे. फ्लूड एक बार एंड एक एंड पे एंटर किया, अब कैसे वो दूसरे एंड पे पहुंचा इससे मतलब नहीं है. लेकिन सिर्फ एक एंड पे एंटर किया तो दूसरे एंड पे पहुंचने के दौरान फिर वापस पहले एंड पे नहीं जाना चाहिए. तो यहाँ पर ये फ्लूड एंटर किया, यहाँ पे मूव किया, यानी पहला पास हो गया. अगर ट्यूब की बात करें, यहाँ पर से एंटर किया, यहाँ पे पहुंचा एक पास, फिर यहाँ पर से यू टर्न लेकर यहाँ पे क्या कर दिया, दूसरे जगह पहुंच गया. तो दो पासेस इस केसेस में, ट्यूब में दो बार टर्न हुआ, एक बार ऐसे दूसरा, दो पासेस. इस केसेस में क्या हो रहा है, राइट साइड फिगर में ट्यूब में एक बार गया एक पास, फिर दो पास, फिर तीन पास, फिर चार पास. यानी एक बार गया, दो बार गया, तीन बार गया, चार बार गया, यानी चार पासेस हुआ. सेल टाइप में देखो, उसमें यहां से एंटर किया एक बार, दो बार, यानी ट्यूब सेल में दो पासेस हुआ. ठीक है, समझ गए क्या कुछ है, बोलो. यस सर, समझ गए. ठीक ठीक, और कुछ है, किसी का डाउट है तो. चलो ठीक है, अच्छा आप जिनको नहीं आवाज आ रहा हूँ चैट में लिखिए, चैट में मैसेज. सर स्टोरेज टाइप हीट एक्सचेंजर का एग्जांपल, एक ही एग्जांपल जनरली हम लोग यूज करते हैं, दैट इज द रीजनरेटिव. आपने वाटर फिल्टर देखा होगा. यस सर. वाटर फिल्टर में क्या होता है, सपोज आप अगर बैकग्राउंड में देखो, यहाँ पर से मेरा बैकग्राउंड में अगर हम एक वाटर फिल्टर यहाँ पे दिख रहा है बैकग्राउंड में वीडियो में, यहाँ पे बैकग्राउंड में देखो, हम इसको एक लेकर आते हैं. देखो ये क्या है, ये एक स्टोरेज मीडियम है. सपोज देखो ये क्या, देखो ये क्या रहता है, ये एक फिल्टर वाला है, एक फिल्टर वाला दिख रहा है, ये फिल्टर रहता है. इसके अंदर क्या मटेरियल रहता है, कुछ मटेरियल भरा हुआ रहता है. ये मटेरियल इसमें भरा हुआ है, तो सपोज ऊपर से हमने एक फ्लूइड डालते हैं पानी को, तो ये फिल्टर होके बाहर निकल जाता है. अगर इसमें एक रहता ऐसा मीडियम, हम यहाँ पे चारकोल डाला हुआ है, अगर हम कुछ ऐसा मेटल सपोज सेरामिक मेटल डाल देते जिसके पास हीट अपने पास अब्जॉर्ब करने का क्षमता होता, अगर हम इसमें पानी गर्म डालते तो ये क्या होता, हीट हो जाता और ये पानी निकल जाता. अगर हम दूसरी बार कोल्ड फ्लूइड इसमें डालते तो ये चूंकि हीटेड है, जो सेरामिक मटेरियल है ये हीट है, तो ये हीट किसको दे देता, इधर से जो कोल्ड पानी डालते तो बाहर निकल जाता. तो इस तरीके से क्या हो रहा है इसमें, अगर ये हीट एक्सचेंजर हम इसको बोलेंगे, तो एक बार में कोल्ड फ्लूइड गया, दूसरी बार में हॉट फ्लूइड गया है. तो इसलिए अल्टरनेटली जो मूव करता है उसको बोलते हैं कौन सा, स्टोरेज टाइप. एक एग्जांपल है जो कि रीजनरेटिव टाइप ऑफ द हीट एक्सचेंजर है, एक ही एग्जांपल जो आपको पढ़ना है या फिर आपका जो यूजफुल जनरली होता है, दैट इज रीजनरेटिव, दोबारा उसमें हीट को ट्रांसफर होता है, दैट इज रीजनरेशन. एक्चुअल फिगर हम वहां पे नहीं दिखा सकते, या रीजनरेटिव का गूगल जब करेंगे तो आपको एक्चुअल डायग्राम भी मिल जाएगा. ठीक है, ओके सर, ओके सर. और कोई, ओके okay, और कोई है, और कोई डाउट नहीं, तो चलो अब नेक्स्ट टॉपिक पे हम लोग मूव करते हैं. एक आते हैं अब हमारा टर्मिनोलॉजी, अब थोड़ा सा थ्योरेटिकल गया, अब थोड़ा सा मैथमेटिकल टर्म में हम लोग थोड़ा बात करेंगे. अब एक टर्म आता है ओवरऑल हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट, बिल्कुल ये डायग्राम अगर आप राइट साइड में देखना चाहेंगे, ये डायग्राम अगर आप देखेंगे, चलो विपिन कुमार और ये दोनों
मैसेज नहीं कर पा रहे, सुन नहीं पा रहे हैं, चलिए अगर कोई आवाज नहीं आ रहा है तो अपना डाउट करने के लिए आप लोग मैसेज लिख सकते हैं चैट में। अब जिनको आवाज नहीं आ रहा है हम रिकॉर्ड भी कर रहे हैं, जिसको आप बाद में समझने के लिए देख सकते हैं। चलिए ये कहते हैं ओवरऑल हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट। अब इस डायग्राम को देखिए, बिल्कुल आपका फेमिलियर है, एक लेफ्ट साइड में एक फ्लूड ए है, राइट साइड में फ्लूड बी है, ये दोनों के बीच में एक जो हैज्ड एरिया है दैट इज द वॉल, एक सेपरेटिंग जो कि फ्लूड ए और फ्लूड बी को सेपरेट आउट कर रहा है। फ्लूड ए सपोज हॉट फ्लूड है जिसका टेम्परेचर ज्यादा है, फ्लूड बी का टेम्परेचर कम है, तो अगर ये परमिट करता है हीट ट्रांसफर को, अगर ये जो वॉल है इंसुलेशन नहीं है, अगर इसके थ्रू हीट ट्रांसफर पॉसिबल है, सपोज मेटल है, तो उसके केसेस में क्या होगा? कोल्ड प्लीज म्यूट कर लीजिए। तो हॉट फ्लूड क्या होगा? एक्चुअली म्यूट कीजिए आप लोग, सारे लोग आवाज आ रहा है, इको हो जाएगा। हाँ तो हॉट फ्लूड से क्या होगा? हॉट फ्लूड से कोल्ड प्लीज म्यूट सारे लोग। कैसे म्यूट किया जाता है? यहाँ से भी म्यूट होता है, पता नहीं है। यहाँ पर से फ्लूड हॉट फ्लूड है, उससे कोल्ड फ्लूड में हीट ट्रांसफर होगा थ्रू दिस वॉल। ये जो वॉल हो रहा है तो ये क्या होगा? एक फ्लूड, पहले क्या होगा, फ्लूड का एक लेयर से दूसरे लेयर में ट्रांसफर होगा हीट, जो कि इसके इनर सरफेस पे आएगा थ्रू कन्वेक्शन, जो रेसिस्ट किया जाएगा बाई फ्लूड। सो देयर विल बी वन टर्म कम्स इनटू द पिक्चर, कन्वेक्शन रेसिस्टेंस। That means यहाँ पे एक कन्वेक्शन रेसिस्टेंस होगा। अब ये मेटल के थ्रू, वॉल के थ्रू कंडक्ट करेगा हीट, जिसे रेसिस्ट किया जाएगा उसके मटेरियल द्वारा। सो एक रेसिस्टेंस आ जाएगा, दैट इज कॉल्ड एज कंडक्शन रेसिस्टेंस। अगेन राइट साइड में एक फ्लूड आ जाएगा जो रेसिस्ट करेगा फ्लूड में से थ्रू फ्लूड रेसिस्टेंस या कन्वेक्शन रेसिस्टेंस। उसको अगर हम सर्किट डायग्राम बोलते हैं, सपोज फ्लूड ए का टेम्परेचर टी ए है और फ्लूड बी का टेम्परेचर टीवी है, सो द हीट विल टेक्स प्लेस फ्रॉम टी ए टू टीवी, सिंस टी ए इज एट हायर टेम्परेचर, टीवी इज एट ए लोअर टेम्परेचर, बट इट विल क्रॉस थ्रू थ्री रेसिस्टेंस। फर्स्ट विल बी कम इन टू द कन्वेक्शन रेसिस्टेंस, देन वॉल विच इज द थर्मल रेसिस्टेंस, कंडक्शन रेसिस्टेंस, एंड अगेन इज द कन्वेक्शन रेसिस्टेंस। तो जो भी फॉर्मूला लगेगा कंडक्शन रेसिस्टेंस का या कन्वेक्शन रेसिस्टेंस का, उसका हम लगाएंगे। कंडक्शन रेसिस्टेंस क्या होता है? Q इज इक्वल टू एच ए डेल्टा टी, या हम इसको क्या लिख सकते हैं, Q इज इक्वल टू एच, Q इज इक्वल टू डेल्टा टी अपॉन वन अपॉन एच ए। तो वन अपॉन एच ए इज नथिंग बट द रेसिस्टेंस, सो ये क्या हो गया, वन अपॉन एच ए। ये कौन सा एरिया होगा? इनर एरिया। कौन सा फ्लूड का हीट ट्रांसफर? फ्लूड ए का। बाहर वाला क्या हो जाएगा? एच नॉट ओ ए नॉट। अगर ये सरफेस फ्लैट प्लेट है तो हमारा आपका आ जाएगा उसके करस्पॉन्डिंग रेसिस्टेंस, अगर ये सिलेंड्रिकल रहेगा उसका रेसिस्टेंस आएगा। दैट मींस हम ये लिख सकते हैं कि Q विल बी नथिंग बट टी ए माइनस टी बी अपॉन वन अपॉन एच आई ए आई प्लस आर वाल प्लस वन अपॉन एच नॉट ए नॉट। या हम क्या कर सकते हैं, इस तीनों रेसिस्टेंस को हटा करके एक इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस लगा सकते हैं, दैट इज नथिंग बट कन्वेक्शन रेसिस्टेंस। अगर इसके जगह हम एक कन्वेक्शन रेसिस्टेंस निकालेंगे तो उसमें क्या आएगा कन्वेक्शन रेसिस्टेंस का, एक इक्विवेलेंट इमेजिनरी एक ही रेसिस्टेंस हम लगा रहे हैं, वो भी कौन सा, कन्वेक्शन रेसिस्टेंस। तो वो क्या होगा, इन तीनों को हटा के लगाएंगे तो वन अपॉन एच ए। एच क्या होगा? ओवरऑल थर्मल ओवरऑल हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट, मतलब तीनों को मिला के एक इक्विवेलेंट हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट देगा, दैट इज टर्मड एज ओवरऑल हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट। और वो एच से नहीं डिनोट करके एक स्पेशल केसेस यू टाइप से डिनोट करते हैं। देयरफॉर ये सेम जो क्यू हो रहा है, तीनों का क्यू जो हो रहा है, एक दो तीन रेसिस्टेंस को मिला करके, उसे इक्विवेलेंट एक ही रेसिस्टेंस के बराबर लिख सकते हैं।
that is Q is equal to delta T upon 1 upon UA. And that is the definition of overall heat transfer coefficient. देखिए नीचे देखिए the overall heat transfer coefficient क्या होगा UA delta T overall, मतलब delta T overall क्या होगा TA minus TB, और UA क्या हो गया ये एक equivalent single resistance है, और area कौन सा लेंगे ये area depend करेगा U के साथ का combination, या हम ये कह सकते हैं U का वैल्यू इस एरिया के साथ, U अपने आप में नहीं एग्जिस्ट करेगा बट हमेशा U और A साथ में रहेगा, U और A साथ में रहेगा, दैट मींस 1 बाई यू ए, अगर एरिया हम इनर साइड वाला वॉल लेते हैं, देखिएगा ध्यान दीजिएगा, अगर हम इनर साइड वाला वॉल का लेते हैं तो आपका जो लिखा जाएगा यू ए इज इक्वल टू यू इनर एरिया ऑफ इनर, यानी यू आई ए आई, अगर आउटसाइड एरिया लेते हैं तो यू नॉट ए नॉट, मतलब क्या हो गया यू डिपेंड्स ऑन द एरिया सिलेक्शन, जो एरिया सिलेक्ट करेंगे उसके कॉरस्पॉन्डिंग यू वैल्यू होगा, यू इंडिविजुअल नहीं एग्जिस्ट करेगा बट यू हमेशा एरिया के साथ एग्जिस्ट करेगा, यानी इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं यू ए को अगर हम ए आई लिखते हैं तो यू आई लिखेंगे, अगर ए नॉट लिखते हैं आउटर साइड वाला तो U not लिखाएगा, यानी 1 by जो single equivalent resistance था 1 upon UA, उसको अगर AI लिखते हैं तो 1 by UI AI लिखना पड़ेगा, या फिर अगर 1 upon A not लेते हैं तो U not A not लिखना पड़ेगा, ये single resistance था that is equivalent to 3 resistance, both are equal, या तो single resistance overall के साथ ले या फिर 3 individual के साथ लेंगे, so this is the डिफिनिशन ऑफ ओवरऑल हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट, इसमें किन्हीं को दिक्कत है समझने में तो बताइए अभी क्वेश्चन कीजिए क्योंकि इसमें डिस्कशन की जरूरत है, अगर आप समझ गए हैं तो बहुत बढ़िया, प्लीज आस्क द क्वेश्चन, ओके तो अब हम इसका एप्लीकेशन देख लेते हैं, एक डबल पाइप लेते हैं, डबल पाइप हीट एक्सचेंजर, इसमें हम यूए निकालने जा रहे हैं कि क्या होगा, एक डबल पाइप है जिसमें कि इनसाइड अंदर के ट्यूब में फ्लूड ए मूव कर रहा है, आउटर के फ्लूड में फ्लूड बी मूव कर रहा है, दोनों पैरेलल मूव कर रहा है, सपोज इट मे बी द पैरेलल और एंटी पैरेलल, तो क्या हो रहा है हम ये मानते हैं कि फ्लूड ए इज हायर देन हायर टेम्परेचर देन फ्लूड बी, तो फ्लूड ए से फ्लूड बी की ओर मूव करेगा तो एक आएगा कन्वेक्शन रेसिस्टेंस, दूसरा आएगा कंडक्शन रेसिस्टेंस थ्रू द वॉल, और तीसरा आएगा कन्वेक्शन रेसिस्टेंस इन द आउटर फ्लूड बी, तो इक्विवेलेंट सर्किट डायग्राम ऐसे बना सकते हैं, प्लीज म्यूट योर सेल्फ, म्यूट आवाज आ रहा है, रोहित आई थिंक रोहित प्लीज म्यूट योर सेल्फ, सो दिस इज द सर्किट डायग्राम, यहाँ पे क्या कर रहा है ये इनर सरफेस पे टेम्परेचर टीए है, सपोज ये जो इनर सरफेस है फ्लूड का है, इनर फ्लूड का टेम्परेचर टीए है और इनर सरफेस का टेम्परेचर टीआई है, आउटर सरफेस का टेम्परेचर ये जो वॉल है उसके आउटर इनर सरफेस में टीआई और टी नॉट है, तो ये यहाँ से फ्लूड मूव करके यहाँ पे हीट ट्रांसफर होगा, यहाँ इस फ्लूड से इस फ्लूड में हीट मूव करेगा, उसका इक्विवेलेंट सर्किट डायग्राम कुछ इस तरीके से बनेगा, अगर आप लिखेंगे चूंकि ये सिलिंड्रिकल है तो ln r not upon ri upon 2 pi के लिए फॉर्मूला हम लोग लिख लेंगे, q is equal to ta minus tb, ये हमारा सर्किट डायग्राम से मिलेगा, जहां पे i क्या रिप्रेजेंट कर रहा है इनर सरफेस का नॉट आउटर सरफेस का, अब इसी को अगर हम तीन सर्किट जो है उसे हटा करके एक सिंगल सर्किट में बना सकते हैं,
इक्विवेलेंट सिंगल सर्किट, उस इक्विवेलेंट सिंगल सर्किट में क्या लिखा जाएगा, वन तीनों घटा के एक यू ए लिखेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, ये जो रेसिस्टेंस टोटल है इसके जगह क्या आएगा, एक सिंगल रेसिस्टेंस आएगा, दैट इज नथिंग बट वन अपॉन यू ए, दैट मीन्स वन अपॉन यू ए इज इक्वल टू दिस मच, देयरफॉर यू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन अपॉन वन दिस मच, और अगर इनर सर्फेस के साथ में लेंगे तो ए आई होगा तो करस्पॉन्डिंग में यू आई आएगा, अगर ए नॉट लेंगे तो यू नॉट आएगा, तो देयरफॉर हमने दो देखे बारी बारी से लिया है, अगर हम एरिया ए आई लेते हैं तो यू आई AI क्या होगा, हमने 1 अपॉन UI AI इज इक्वल टू दिस मच, तो हमने UI को एक तरफ रखा है, बाकी सबको सिंपलीफाई करके राइट साइड में रखा है, दूसरी बात AI को भी हमने दूसरी जगह ले आया, तो सिंपली इसमें AI कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे AI अपॉन A नॉट आ जाएगा, अगर हम U नॉट को लेते हैं एरिया के रिस्पेक्ट में, कौन सा आउटर एरिया, तो हमारा एक्सप्रेशन ये वाला मिलेगा, इसमें ध्यान रखिए जो रेसिस्टेंस है ये है कन्वेक्शन रेसिस्टेंस, ये हो गया कंडक्शन रेसिस्टेंस, और ये क्या हो गया है अगेन कन्वेक्शन रेसिस्टेंस, में हम कुछ भी नहीं मान रहे कि सरफेस पे भी कोई गंदगी हो सकता है, कुछ भी इम्प्योरिटीज हो सकता है, उसके कारण कुछ रेसिस्टेंस आ जाएगा, दैट इज द एक्स्ट्रा वर्क, सपोज एक पाइप में बहुत सारा पानी रखो बहुत दिन तक तो रस्टिंग हो सकता है, उसका थर्मल रेसिस्टेंस क्या होगा बढ़ जाएगा, सपोज कुछ ऊपर में इम्प्योरिटी जम गया दैट इज काई बोलते हैं, या फिर कुछ और स्केलिंग हो सकता है, उसके कारण एडेड रेसिस्टेंस आ जाएगा, तो ध्यान रखिएगा इसमें वो नेगलेक्ट किया गया, यानी सरफेस को बिल्कुल क्लीन माना गया है, देयरफॉर दिस इज यूज्ड फॉर क्लीन सरफेस। अब क्या हम मानते हैं, सपोज ये जो आपका रेडियस है, बाल का थिकनेस जो ट्यूब है वो बहुत ही पतला होता जाए, पतला होता जाए, पतला होता जाए, तो जो इनर सरफेस होगा उसका रेडियस, जो इनर ये जो अगर मान ले ट्यूब है, ट्यूब का ये देख रहे हो ये ट्यूब है, अब अगर ये ट्यूब का इनर सरफेस और आउटर सरफेस दोनों थिकनेस अगर बहुत कम हो जाए तो ये जो रेडियस होगा और ये रेडियस बोथ विल बी रिमेन सेम, ऑलमोस्ट सेम, तो ln दिस अपॉन दिस विल बी वन, यानी ये जो टर्मिनोलॉजी मिडिल वाला आएगा वो नलिफाई हो जाएगा, यानी जब ट्यूब थिकनेस इज वेरी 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 स्मॉल, यानी बहुत ही थिन है, उस केसेस में कंडक्शन रेसिस्टेंस को नेग्लेक्ट किया जा सकता है, उस केसेस में एक्सप्रेशन क्या बनेगा, यू आई इज इक्वल टू वन अपॉन ए आई, वन अपॉन एच आई, ए आई अपॉन ए नॉट, वन अपॉन एच नॉट, या फिर एरिया को हम इधर भेज देंगे तो सिंपली क्या बन जाएगा, वन अपॉन यू आई ए आई इज इक्वल टू वन अपॉन एच आई ए आई, वन अपॉन एच नॉट ए नॉट, तो हम क्या कर रहे हैं, थर्मल रेसिस्टेंस को नेग्लेक्ट कर रहे हैं, यानी देखो जब आपका ये वाला एरिया और ये वाला एरिया बोथ बिकम सेम, क्योंकि ये जो डायमीटर है और ये वाला जो इसका सरफेस है, थिकनेस कम होने के कारण जो रेडियस है वो इक्विवेलेंट हो गया, सब सेम हो गया, तो ये जो सरफेस का एरिया और आउटर एरिया बोथ विल अप्रोक्सीमेटली सेम, दैट मींस ए आई विल बी इक्वल टू ए नॉट विल बी इक्वल टू ए, दैट मींस वन अपॉन यू आई, जो यू आई यू ए विल बी इक्वल टू यू आई ए आई इज इक्वल टू यू नॉट ए नॉट, A not is equal to AI is equal to A, cancel out हो जाएगा, सब में area same है, तो U is equal to simply equal to क्या हो जाएगा, UI simply equal to U not, ये वाला terminology देखिए, U is simply equal to UI या U not, अब क्या हो जाएगा, अब अगर ऊपर वाला expression में अगर हम ये करें, देखिए ये जो U not था या UI वाला expression था, हम इसमें ये assumptions लगाते हैं कि सिर्फ एक assumption कि थिकनेस बहुत ही स्मॉल है, तो क्या हो जाएगा, ये वाला टर्मिनोलॉजी नलिफाई हो गया, बीच वाला ln वाला ai is equal to a not, ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा, तो सिंपली क्या बचेगा, वन अपॉन यू आई विल बी इक्वल टू वन अपॉन एच आई, इसको इधर भेज दीजिए लेफ्ट और इसको राइट, तो वन अपॉन यू आई इज इक्वल टू वन अपॉन एच आई प्लस वन अपॉन एच नॉट, या वन अपॉन यू नॉट विल बी इक्वल टू, ये तो टर्म हट जाएगा, एरिया एरिया भी हट जाएगा, वन अपॉन एच आई प्लस वन अपॉन एच नॉट, therefore जो expression final बचेगा छोटा सा, one upon u is nothing but one upon h i upon one upon h not, और u is equal to u i और equal to u not, अब यहाँ पे ध्यान देने वाला बात है, यहाँ पे बहुत ही अच्छा एक conclusion निकलता है, जहाँ पे कि important होता है question, यहीं पे twist किया जाता है,
ऑब्जेक्टिव टाइप में. देखिए इस केसेस में ध्यान दीजिएगा, ये एक्सप्रेशन जो 1 अपॉन u इज इक्वल टू 1 अपॉन hi प्लस 1 अपॉन h नॉट है, अगर इनर वाले सरफेस से जो hi है यानी अंदर वाले फ्लूड का हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट सपोज बहुत ज्यादा है एज कंपेयर टू आउटर साइड, सपोज दो हमने लिक्विड लिया है जिसका इनर वाले सरफेस hi जो हो गया उसका बहुत बहुत बड़ा है, ज्यादा वैल्यू है एज कंपेयर टू आउटर साइड में, तो क्या होगा अगर hi बहुत ज्यादा बड़ा है h नॉट के रिस्पेक्ट में तो क्या हो जाएगा 1 बाई एच आई बहुत ही स्मॉल हो जाएगा एज कंपेयर टू 1 बाई एच नॉट के रिस्पेक्ट में. देयरफॉर ये वाला हम क्या कर सकते हैं, नेग्लेक्ट कर सकते हैं. उस केसेस में जो हीट ओवरऑल हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट होगा वो जो कम हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट फ्लूइड वाला है उसके बराबर हो जाएगा. या फिर हम ये मानते हैं दूसरा केसेस में क्या, जो आउटर फ्लूइड का हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट ज्यादा है एज कंपेयर टू इनर केसेस में. सिमिलरली फिर क्या आ गया, आउटर वाला ज्यादा है तो इनर वाला कम हो जाएगा, आउटर वाला ज्यादा है तो इसको 1 बाय अपॉन एच नॉट नलिफाई हो जाएगा तो ये इज इक्वल टू ए बचेगा. देयरफॉर यू इज इक्विवेलेंट टू एच आई. मतलब हमने क्या ऑब्जर्व किया, जब एच आई का वैल्यू ज्यादा है और एच नॉट का कम है तो कम वाला हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट यू के बराबर है. सिमिलरली इस केसेस में ज्यादा किसको माने थे, एच नॉट को, कम किसको माने थे, एच आई, यानी यू ओवरऑल हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट एच आई के बराबर हो गया. मतलब ये जो हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट है वो हमेशा जो मिनिमम हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट आ रहा है उसी के बराबर ओवरऑल हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट आ रहा है. इसका क्या फिजिकल मीनिंग हुआ कि अगर ओवरऑल हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट जो लगा रहे हैं वो हमेशा उस फ्लूइड के बराबर आ रहा है जिसका हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट कम है, यानी ओवरऑल हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट इज डोमिनेटेड बाई द लोअर हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट साइड फ्लूइड. ओवरऑल हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट मतलब क्या, ये रेजिस्टेंस है. कौन किसमें सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस मिल रहा है, जिसका हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट कम है, यानी वो हीट ट्रांसफर करने के लिए ज्यादा रेसिस्ट करेगा. अब अगर सेम हीट ट्रांसफर होने के लिए हमें कुछ एक्स्ट्रा सपोर्ट करना पड़ेगा उस फ्लूइड के लिए, क्यों, क्योंकि उसमें विरोध ज्यादा हो रहा है हीट ट्रांसफर को लिए. अगर सेम अमाउंट ऑफ हीट ट्रांसफर करना है तो कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा सपोर्ट देना पड़ेगा, क्यों, क्योंकि उसका विरोध ज्यादा हो रहा है. तो हम वो एक्स्ट्रा सपोर्ट किस टर्म में देते हैं, क्योंकि क्यू को उतना ही होना है एच बे घट, तो हम लोग एरिया बढ़ा देते हैं. एरिया कैसे बढ़ाते हैं, बाय द यूज ऑफ फिन. फिन को यूज हम कौन सा साइड करेंगे, जिसका हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट कम हो. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चन. क्या कि फिन हम कौन सा साइड यूज करते हैं, फिन हमेशा वो साइड में यूज करेंगे. फिन मतलब क्या हो गया, प्रोजेक्टेड एरिया, यानी प्रोजेक्टेड एरिया हम कहां पे ज्यादा लगाते हैं, जहां का हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट कम हो. मतलब दो फ्लूइड स्ट्रीम है, एक तरफ वाटर जा रहा है दूसरे तरफ एयर जा रहा है. हम जानते हैं वाटर का हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट बहुत ज्यादा है एज कंपेयर टू एयर का. तो इंटरव्यू क्वेश्चन ये कहता है कि हम फिन एज ए डिजाइन इंजीनियर आप किधर लगाना चाहोगे, लिक्विड वाटर के तरफ या एयर के तरफ. द आंसर विल बी एयर के तरफ हम लोग लगाएंगे, क्यों, क्योंकि रेसिस्टेंस ओवरऑल रेसिस्टेंस जो होगा सबसे ज्यादा एयर के तरफ होगा. देयरफॉर वी नीड टू सपोर्ट इन ऑर्डर टू हैव द सफिशियंट अमाउंट ऑफ हीट ट्रांसफर. सो ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा. एक अभी हमने क्या कंसिडर किया था, क्लीन सरफेस. इमेजिन कीजिए क्या क्या प्रॉब्लम आ सकता है अगर ओवर लॉन्ग रन ऑफ लॉन्ग टाइम ऑफ पीरियड में अगर फ्लूड किसी पाइप से मूव हो रहा है तो क्या क्या पॉसिबिलिटी है. कुछ इंप्योरिटीज वाटर के साथ आ जाए या कहीं स्केल फॉर्मेशन हो जाए, रस्टिंग हो जाए, तो ये सब क्या करेगा, ये जो सरफेस है ट्यूब का इनर सरफेस या आउटर सरफेस या दोनों साइड एक एक्स्ट्रा लेयर बना देगा जो हीट ट्रांसफर को रेसिस्ट करेगा. मींस
द हीट ट्रांसफर रेसिस्ट के लिए एक एक्स्ट्रा रेसिस्टेंस आ गया ड्यू टू इम्प्योरिटीज, ड्यू टू स्केल फॉर्मेशन, ड्यू टू रस्ट फॉर्मेशन और ड्यू टू अदर सम अदर कॉजेस, ऑक्सीडेशन और अलग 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 रिएक्शन होगा. तो ये रेसिस्टेंस को कंसीडर करने के लिए एक फैक्टर लिया जाता है, दैट इज कॉल्ड एज फॉलिंग फैक्टर, दैट इज कॉल्ड एज फॉलिंग फैक्टर, दैट इज कॉल्ड एज फॉलिंग फैक्टर. फॉलिंग फैक्टर इज नथिंग बट हम क्या इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, एक्स्ट्रा रेसिस्टेंस. कौन सा साइड, या तो इनर साइड ऑफ द ट्यूब या आउटर साइड ऑफ द ट्यूब या दोनों साइड. तो हम लोग क्या करेंगे, ये आरएफ को करते हैं. अब ये आरएफ कितना करेंगे बताओ, कैसे करेंगे हम, क्या करेंगे, सपोज अभी नया है, बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, उस समय सेम फ्लूड को हॉट फ्लूड और कोल्ड फ्लूड रखते हैं, तो जो ओवरऑल रेसिस्टेंस होगा, ओवरऑल रेसिस्टेंस वो वैल्यू आएगा. दूसरा सपोज दो साल बाद सेम कंडीशन को रखो, अब रस्टिंग हो गया, यहाँ पे कुछ स्केल फॉर्म हो गया, इधर हो गया, कुछ ना कुछ हो गया, अब उस समय सेम कंडीशन रखो, फ्लूड यहाँ पे भी और वही टेम्परेचर करो, अब जो रेसिस्टेंस होगा वो बढ़ जाएगा. तो दोनों का रेसिस्टेंस का डिफरेंस जो होगा दैट कम्स बिकॉज ऑफ रस्टिंग ऑन दिस सरफेस एंड दिस सरफेस. तो इस तरीके से मतलब पहले क्लीन के द्वारा जो रेसिस्टेंस था, दूसरा डर्टी सरफेस के द्वारा कितना रेसिस्टेंस हो रहा है, दोनों का डिफरेंस ले लेते हैं. कौन सा डिफरेंस, ओवरऑल हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट का रेसिस्टेंस, दोनों के बीच का जो डिफरेंस आएगा That gives the value of falling factor. और ये falling factor experimentally determine किया जाता है. That means ये क्या हो गया falling factor का? इस definition ये हो गया. देखो ये definition है. Falling factor is defined as the 1 upon u dirty minus 1 upon clean dirty. ये हो गया resistance. अब इसको क्या करेंगे, ये रेसिस्टेंस हो गया, तो रेसिस्टेंस इसको हम कैसे कंसीडर करेंगे, देखिए ये हो गया है क्यू टी ए माइनस टीवी, यहां पे आ गया एक ये ओवरऑल टेम्परेचर डिफरेंस, ये हो गया कन्वेक्शन रेसिस्टेंस, ये हो गया कन्वेक्शन रेसिस्टेंस, बीच में कौन सा था थर्मल रेसिस्टेंस, कंडक्शन रेसिस्टेंस. अब इनर सरफेस पे एक फॉलिंग फैक्टर आएगा और आउटर सरफेस पे एक फॉलिंग फैक्टर आएगा, तो इसको हम लोग रेसिस्टेंस में इसमें डायमेंशन ले लेते हैं, डायमेंशन का इक्विवेलेंट डायमेंशन एरिया से हमें डिवाइड करना पड़ेगा ताकि डायमेंशनली सारा करेक्ट हो. तो इस केसेस में आर एफ आई अपॉन ए आई इनर सर्फेस एरिया और ये होगा आउटर सर्फेस एरिया, और ये आर एफ आई आर एफ वाई नॉट वो डिफरेंट कंडीशन के द्वारा एक्सपेरिमेंट के थ्रू डिटरमिन किया जाता है, जो कि पहले से ही डेटा एंड बुक से आपको पता रहेगा. Whereas, RFI क्या हो रहा है, इनर सर्फेस पे फॉलिंग फैक्टर और ये आउटर सर्फेस पे फॉलिंग फैक्टर. सो इन दिस वे हम लोग क्या किए हैं, हमारा सारा बेसिक जो टर्मिनोलॉजी है वो समाप्त हुआ इन दिस वे. सो इफ यू हैव एनी डाउट प्लीज आस्क. Please ask if you have any doubt. Okay, no doubt. So, now, चलिए हम लोग अब next topic पे move करते हैं. नेक्स्ट टॉपिक हम लोग मूव करने जा रहे हैं, एनालिसिस ऑफ हीट एक्सचेंजर. व्हाट इज द एनालिसिस ऑफ हीट एक्सचेंजर, हम लोग इसको एनालाइज करने जा रहे हैं कि हीट एक्सचेंजर होता क्या है या हम कैसे उसको एनालाइज करेंगे. देखिए ड्यूरिंग द एनालिसिस ऑफ हीट एक्सचेंजर वी हैव ओनली टू ऑब्जेक्टिव्स. पहला एज ए डिजाइन हीट एक्सचेंजर, एज ए हीट एक्सचेंजर इंजीनियर आपके पास सिर्फ दो फंक्शन आएगा, दो ही काम आएगा. पहला एक तो नया, एक नया वाला जो आपके पास कहीं सेटअप लग रहा होगा वहां पे एक नया हीट एक्सचेंजर को डिजाइन करना है. नया हीट एक्सचेंजर का मतलब क्या है कि आपके पास हॉट फ्लूड रहेगा, कोल्ड फ्लूड रहेगा,
हॉट फ्लूड को कितना हीट देना है, हॉट फ्लूड से कोल्ड फ्लूड कितना हीट होगा, ये आपके पास जॉब रहेगा, टास्क रहेगा। आपको ऐसा डिवाइस डिजाइन करना है जो कि एक हीट एक्सचेंजर होगा, सच दैट ये जो कोल्ड हॉट फ्लूड है सर्टेन अमाउंट ऑफ हीट दे और वही हीट सर्टेन अमाउंट ऑफ कोल्ड फ्लूड ले। दैट मींस हॉट फ्लूड से कोल्ड फ्लूड की ओर हीट ट्रांसफर हो। तो उस केसेस में हम लोग क्या करेंगे, हम निकालेंगे हीट ट्रांसफर कैसे। देखिए हॉट फ्लूड कितना हीट देगा वो कैसे पता लगेगा कि कितना टेम्परेचर डिफरेंस होगा उसमें, कोल्ड फ्लूड कितना हीट लेगा वो कैसे पता लगेगा कि कितना उसका टेम्परेचर इंक्रीमेंट मिला। तो ये कितना हीट दिया, हॉट फ्लूड कितना हीट दिया, कोल्ड फ्लूड कितना हीट लिया, मतलब दोनों के बीच में कितना टेम्परेचर डिफरेंस हुआ, इसका कितना टेम्परेचर डिफरेंस हुआ, कैसे, बाय एमसीपीडीपी। कितना हीट देगा कोल्ड फ्लूड, सपोज सर्टेन मास फ्लो रेट हो रहा है पाइप के अंदर, लिक्विड फिक्स कर दिए तो उसका सीपी वैल्यू फिक्स हो गया। अगर सर्टेन अमाउंट ऑफ हीट देना है फॉर द गिवेन मास फ्लो रेट, मतलब इतना ही मास फ्लो होना चाहिए, वो तो आपका इनपुट रहेगा, तो कितना हीट होगा, एम सी पी डेल्टा टी। कोल्ड फ्लूड कितना लेगा, अगेन एम सी पी डेल्टा टी। तो एम सी पी बड़ा वाला जो डेल्टा टी हॉट फ्लूड वाला है वो फॉर द गिवेन मास फ्लो रेट सर्टेन अमाउंट ऑफ ट्रांसफर हीट ट्रांसफर होगा, हॉट फ्लूड का इनलेट टेम्परेचर और आउटलेट टेम्परेचर, कोल्ड फ्लूड का इनलेट टेम्परेचर और आउटलेट टेम्परेचर। इस तरीके से आपके पास क्या क्या इनपुट रहेगा, हॉट फ्लूड का इनलेट टेम्परेचर और आउटलेट टेम्परेचर पता होगा, कोल्ड फ्लूड का इनलेट टेम्परेचर आउटलेट टेम्परेचर पता होगा। क्यों, क्योंकि आपको पता है हॉट फ्लूड को कितना हीट देना है और कोल्ड फ्लूड को कितना हीट लेना है। दैट्स व्हाई ये चारों टेम्परेचर को जानते हुए आपको सरफेस एरिया ऑफ हीट एक्सचेंजर निकालना है। मींस योर ऑब्जेक्टिव इज टू डिटरमिन हीट ट्रांसफर सरफेस एरिया व्हेन द इनलेट एंड आउटलेट टेम्परेचर ऑफ हॉट फ्लूड एज वेल एज कोल्ड फ्लूड इज नोन। इस समय जो मेथड लगाएंगे दैट इज कॉल्ड एज एल एम टी डी, लॉग मीन टेम्परेचर डिफरेंस मेथड, एल एम टी डी मेथड, लॉग मीन टेम्परेचर डिफरेंस मेथड। तो पहला एक जॉब क्या हो गया कि नया हीट एक्सचेंजर आपको डिजाइन करना है, मतलब सरफेस एरिया निकालना है। दूसरा क्या होगा, एज ए डिजाइनर आपको क्या प्रॉब्लम आए फेस करेंगे, सपोज पहले से कहीं इंस्टॉल है वो हीट एक्सचेंजर बना हुआ है, अब आपको साल दर साल बाद आपको ये चेक करना है कि आपका रिक्वायरमेंट था हॉट फ्लूड से सर्टेन अमाउंट ऑफ हीट को निकाल करके कोल्ड फ्लूड में फेंक देना है, उसके लिए एक हीट एक्सचेंजर को इंस्टॉल किया गया था, क्या वो हीट एक्सचेंजर अभी भी अलाउएबल हीट ट्रांसफर कर रहा है, मतलब क्या कि जितना अमाउंट ऑफ हीट ट्रांसफर हमें चाहिए हॉट फ्लूड से एक्सट्रैक्ट करके कोल्ड फ्लूड में देना, क्या वो ये हीट एक्सचेंजर कर पा रहा है। ये चेक करने के लिए आपको, अगर कर पा रहा है मतलब हीट एक्सचेंजर अच्छा परफॉर्म कर रहा है, अगर नहीं कर पा रहा है तो उसका परफॉर्मेंस ठीक नहीं है, उसको बदलने की या रिपेयर करने की जरूरत है। मतलब क्या हो गया, आपका टास्क ये चेक करना है कि हीट एक्सचेंजर परफॉर्मेंस कैसा है, मतलब ये इफेक्टिव है या नहीं है, मतलब एक हीट एक्सचेंजर का इफेक्टिवनेस कैसा है। दैट इज यूज्ड एज ए बाई मेथड एनटीयू मेथड, नंबर ऑफ ट्रांसफर यूनिट मेथड, नंबर ऑफ ट्रांसफर यूनिट मेथड। तो उस केसेस में हमारे पास एज ए डिजाइन इंजीनियर क्या हो गया, सिर्फ दो टास्क है, पहला या तो एक नया हीट एक्सचेंजर डिजाइन करना है जिसमें कि आपको सारा टेम्परेचर इनलेट आउटलेट टेम्परेचर ऑफ बोथ हॉट एंड कोल्ड फ्लूड इज नोन। नाउ द हीट एक्सचेंजर इसका दूसरा में क्या करना है, जो एग्जिस्टिंग हीट एक्सचेंजर है, जो एग्जिस्टिंग हीट एक्सचेंजर है उसका परफॉर्मेंस को प्रिडिक्ट करना है। कैसे, आप कैसे इसको करेंगे, सपोज इनलेट टेम्परेचर तो हमें पता है किसका, हॉट फ्लूड का, और इनलेट टेम्परेचर है कोल्ड फ्लूड का पता। अगर इनलेट टेम्परेचर पता है
आउटलेट टेम्परेचर हम किसी तरीके से डिटरमिन कर लेते हैं, उससे हमें पता लग जाएगा कि हॉट फ्लूड कितना हीट लूज किया, या कोल्ड फ्लूड का इनलेट टेम्परेचर हमें पता है, आउटलेट टेम्परेचर अगर हम पता लगा लेते हैं तो कितना हीट उसने लिया ये पता हो जाएगा। Therefore, हमें इस केसेस में ये पता लगाना है कि कितना हॉट फ्लूड का टेम्परेचर है या कोल्ड फ्लूड का टेम्परेचर है, मतलब इसमें चारों टेम्परेचर हमें नहीं पता होगा इन द केस ऑफ एनटीयू मेथड। सो देर आर द टू मेथड, एलएमटीडी मेथड, लॉग मीन टेम्परेचर डिफरेंस मेथड एंड एनटीयू मेथड, नंबर ऑफ ट्रांसफर यूनिट मेथड। देखिए इसमें क्या करना है, एलएमटीडी मेथड में क्या डिटरमिन करना है, एरिया, और इस केसेस में एनटीयू मेथड में टेम्परेचर। उस केसेस में सर्टेन अजम्पशंस है कि जो कि ड्यूरिंग द एनालिसिस ऑफ अ हीट एक्सचेंजर दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कि हम लोग ये मानते हैं कि स्टेडी स्टेट पहुंच गया है, जो फ्लूड का है उसका स्पेसिफिक हीट टेम्परेचर के साथ चेंज नहीं कर रहा है, और जो भी हीट ट्रांसफर हो रहा है वो रेडियल डायरेक्शन में, दो पाइप है तो रेडियल डायरेक्शन में हो रहा है ना कि एक्सियल डायरेक्शन में, जो भी एक्सियल डायरेक्शन में भी चूंकि एक लोकेशन पे और यहाँ पे लोकेशन पे दोनों जगह टेम्परेचर डिफरेंस है, therefore एक्सियल डायरेक्शन में भी हीट ट्रांसफर हो सकता है, बट वो हीट ट्रांसफर हम लोग नेग्लेक्ट करते हैं, सो एक्सियल कंडक्शन को हम लोग नेग्लिजिबल मानेंगे पाइप में, और आउटर सरफेस जो भी सरफेस है उसको हम लोग कंप्लीटली इंसुलेट कर देंगे सच दैट द जो भी हीट लूज ट्रांसफर हो रहा है वो सिर्फ हॉट फ्लूड और कोल्ड फ्लूड के बीच में ही हो रहा है और सराउंडिंग में नहीं जा रहा है। दूसरी बात, जो ओवरऑल हीट ट्रांसफर कोफिशियंट है वो हम लोग कॉन्स्टेंट मानते हैं। ओवरऑल हीट ट्रांसफर कोफिशियंट मतलब क्या, इक्विवेलेंट सिंगल रेसिस्टेंस, मतलब वो कांस्टेंट हम लोग मान रहे हैं। अनदर अजम्पशन, क्योंकि हम लोग इसमें थर्मोडायनेमिक्स यूज करेंगे, सो द चेंज इन काइनेटिक एनर्जी एंड पोटेंशियल एनर्जी हम लोग इसको नेग्लेक्ट करेंगे, क्योंकि ये सब हमारा आइडियलाइजेशन कर रहे हैं, तो एक्चुअल केसेस में से जो एग्जिस्ट करेगा उससे इसका रिजल्ट वेरी कर जाएगा, बट द वेरिएशन इज नॉट दैट मच एप्रिसिएबल, मतलब उतना ज्यादा नहीं रहता है कि आप जो आप आइडियलाइजेशन मानेंगे उसका एनालिसिस ऑलमोस्ट एक्चुअल कंडीशंस के बराबर देगा, जो एक्यूरेसी होगा वो थोड़ा सा ही वेरी कर पाएगा। देयरफॉर अब हम ये समझते हैं कि व्हाट इज द लॉग मीन टेम्परेचर डिफरेंस मेथड, व्हाट इज एलएमटीडी। सी है ये जनरल कंसेप्ट है, इसमें लॉग मीन, देयर आर द डिफरेंट काइंड ऑफ द मीन, सपोज ए और बी है उसको मीन निकाल सकते हैं, अर्थमेटिक मीन कैसे, ए प्लस बी अपॉन टू, ज्योमेट्रिक मीन कैसे, स्क्वायर रूट ऑफ ए बी। सिमिलरली एक अनदर काइंड ऑफ मीन होता है, दैट इज लॉग मीन, लॉग मीन। तो दो टेम्परेचर, एक क्या है, एक टेम्परेचर ये टेम्परेचर डिफरेंस कुछ है, दूसरा टेम्परेचर डिफरेंस है, ये टेम्परेचर डिफरेंस वैल्यू है, ये टेम्परेचर डिफरेंस वैल्यू, सपोज इसका वैल्यू ए है इसका वैल्यू बी है, तो ए और बी का या तो आप ज्योमेट्रिकल मीन निकाल सकते हो या तो अर्थमेटिक मीन निकाल सकते हो। यहाँ पे हम लोग कौन सा मीन निकाल रहे हैं, लॉगरिथमिक मीन, मतलब ये क्या है, जो टेम्परेचर डिफरेंस है सिंपली ये मैथमेटिक्स है। तो हम लॉगरिथमिक मीन ही क्यों निकालते हैं, क्योंकि हम जब एनालिसिस करते हैं फाइनल में जो एक्सप्रेशन हम ऑब्टेन करते हैं तो हम ये देखते हैं कि टेम्परेचर डिफरेंस के बीच में लॉगरिथमिक मीन के रूप में वेरिएशन मिल रहा है, दैट्स व्हाई वी अडॉप्ट लॉग मीन टेम्परेचर डिफरेंस मेथड। इसके लिए हम लोग क्या अडॉप्ट कर रहे हैं, देखिए हमने दो स्ट्रीम लिया है, एक स्ट्रीम लिया है दो फ्लूड है पैरेलल फ्लो, हम सपोज ये क्वार्टर काउंटर हम इसमें नहीं भी स्पेसिफाई कर रहे हैं, सपोज एक ट्यूब है इस ट्यूब के अंदर हॉट फ्लूड मूव कर रहा है, दूसरा ट्यूब है जिसमें कोल्ड फ्लूड मूव कर रहा है, क्योंकि हॉट फ्लूड और कोल्ड फ्लूड थर्म वॉल कॉन्टेक्ट के साथ है तो दिस वॉल हमारा हीट ट्रांसफर होगा। ये सब जो स्टेडी फ्लो मान रहे हैं इसका स्पेसिफिक हीट कॉन्स्टेंट मान रहे हैं, देखिए आउटसाइड में हम लोग थर्मली इंसुलेट कर रहे हैं, तो ये क्या होगा, इनलेट पे टेम्परेचर कुछ होगा हॉट फ्लूड का और आउटलेट पे कुछ टेम्परेचर होगा, इनलेट पे जो टेम्परेचर होगा और आउटलेट का टेम्परेचर दोनों डिफरेंस आ जाएगा, क्यों, क्योंकि हॉट फ्लूड टेम्परेचर दिया है, कोल्ड फ्लूड का जो इनलेट टेम्परेचर होगा आउटलेट टेम्परेचर होगा उसमें भी डिफरेंस आ जाएगा, क्यों, क्योंकि ये हीट ट्रांसफर कुछ हीट लिया है। तो हम डेजिग्नेट क्या करेंगे, आई फॉर इनलेट और ओ फॉर आउटलेट, एच फॉर क्या करेंगे हॉट फ्लूड, सी फॉर कोल्ड फ्लूड, मतलब क्या हो गया यहाँ पर देखिए एम डॉट एच मतलब मास फ्लो रेट ऑफ हॉट फ्लूड, यहाँ पे मास फ्लो रेट ऑफ कोल्ड फ्लूड, यहाँ पे टेम्परेचर ऑफ हॉट फ्लूड एट इनलेट, टेम्परेचर ऑफ कोल्ड हॉट फ्लूड एट आउटलेट, टीसीआई मीन्स टेम्परेचर ऑफ कोल्ड फ्लूड एट इनलेट, टीसी नॉट मीन्स टेम्परेचर ऑफ कोल्ड फ्लूड एट आउटलेट। तो दिस इज द स्टैंडर्ड डेजिग्नेशन दैट वी विल अडॉप्ट
it depends on the literature to literature. So one adoption, this is क्योंकि ये ज़्यादा signify आपको करता है, याद रखने की ज़रूरत नहीं होगा. That's why I have adopted this nomenclature. So hot fluid had two temperature, inlet and outlet. Cold fluid had the inlet and outlet. So hot fluid का inlet का temperature ज़्यादा होगा, outlet कम होगा. Cold fluid का outlet का ज़्यादा होगा और inlet का कम होगा. CPH क्या है? Specific heat of the hot fluid. CPC is a specific heat of the cold fluid. अब क्या होगा? Hot fluid जो heat देगा, जिसका कि mass flow rate कितना है? mH. Specific heat CPH. Temperature difference कितना हो रहा है? THI minus TH0. तो ये कितना heat देगा? आप निकाल सकते हो. Q is equal to mH CPH THI minus TH0. क्या? Q is equal to m dot h cph thi minus th naught. Similarly, same amount of heat. हम assume करते हैं कि कहीं losses नहीं हुआ है, but किसमें गया है? Cold fluid में. Cold fluid कितना heat लिया है? Suppose उसका m dot c mass flow rate है, तो कितना heat लेगा cold fluid? M dot c cpc tc out minus tc inlet. So in this way, the हम लोग heat transfer दोनों का कर सकते हैं. अब इसमें से क्या हो रहा है? ये जस्ट सेकेंड, हमारा बैटरी डिस्चार्ज हो रहा है. हम्म